तो नाज़रीन आप देख सकते हैं यहाँ पे 2 दिन की लगातार बारिश के बावजूद यहाँ पे पेड़ बिल्कुल कट चुके हैं और लगातार यहाँ पे बारिश 2 दिन से शक्कर चिकन में आगे का हम आप लोगों को दिखाएंगे। नालों में से भी पानी आप देख सकते हैं नाज़रीन, वहाँ से एक नाला है, यहाँ से है। अगर अभी यहाँ बर्फ़ स्टार्ट हुआ है तो आप देख सकते हैं यहाँ खेतीबाड़ी के लिए ख़ासकर किसानों के लिए बहुत ही मुश्किलात स्लटिंग